वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम से ठीक हूँ। तो वेलकम बैक टू फरू की दुनिया। तो आज मैं आप लोग के लिए न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है खेकड़े की रेसिपी। तो काली मिर्च का खेकड़ा मैं बनाने वाली हूँ, काली मिर्च के मसाले का। पिछले वीडियो में आपने देखा कि खेकड़े का कैसे क्लीन करते हैं, तो मैंने वो आप लोग को बताया था कि वो उसको कैसे मैं क्लीन करती हूँ। और अब इस वीडियो में आपको उसकी रेसिपी बताने वाली हूँ, तो कैसे बनाते हैं खेकड़ा का रेसिपी। और काली मिर्च का बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद होता है, सर्दी ज़ुकाम हर टाइम हम लोग खाते ही है। नॉर्मली हम लोग यही ऐसे ही रेसिपी बनाते हैं, इसकी काली मिर्च के खेकड़े की बनाते हैं। तो चलिए अभी इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं झटपट से। ये है खेकड़ा जो मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है। 2 किलो खेकड़ा है ये। और चलिए इसके इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। मैंने धनिया लिया है, बंच फुल ऑफ धनिया। और ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है गरम मसाला 1 टीस्पून और हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, सॉल्ट आपके स्वाद अनुसार। काली मिर्च का पाउडर मैंने ज़्यादा लिया है, आपको अगर का ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए तो आप कम भी कर सकते हैं। मैंने इसे 4 टेबलस्पून लिया है इसे, ताकि तीखा ज़्यादा लगे। और अगर आपको चाहिए तो आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं डाला, स्किप किया है हरी मिर्च को। 2 टमाटर मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं। और ऑनियन मैंने मीडियम साइज़ के लिए 1 बड़ा साइज़ और 2 मीडियम साइज़ के लिए हैं। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टीस्पून। और ये है करी लीफ, करी पत्ता जो मैंने बंच फुल ऑफ लिया है वो भी, तो अच्छा सा एक टेस्ट आएगा बहुत ही। तो चलिए अभी इसको कैसे बनाते हैं बताती हूँ। ये है खेकड़ा जो मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया है। 2 किलो खेकड़ा है ये। और चलिए इसके इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ। मैंने धनिया लिया है, बंच फुल ऑफ धनिया। और ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है गरम मसाला 1 टीस्पून और हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, सॉल्ट आपके स्वाद अनुसार। काली मिर्च का पाउडर मैंने ज़्यादा लिया है, आपको अगर ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए तो आप कम भी कर सकते हैं। मैंने इसे 4 टेबलस्पून लिया है इसे, ताकि तीखा ज़्यादा लगे। और अगर आपको चाहिए तो आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं डाला, स्किप किया है हरी मिर्च को। 2 टमाटर मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं। और ऑनियन मैंने मीडियम साइज़ के लिए 1 बड़ा साइज़ और 2 मीडियम साइज़ के लिए हैं। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टीस्पून। और ये है करी लीफ, करी पत्ता जो मैंने बंच फुल ऑफ लिया है वो भी, तो अच्छा सा एक टेस्ट आएगा बहुत ही। तो चलिए अभी इसको कैसे बनाते हैं बताती हूँ। अभी मैं ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है ना, मैं एक जार में डाल लूँगी और मिक्सर में मैं पीस लूँगी, इसका फाइन पेस्ट बना लूँगी। तो चलिए अभी मैं दिखाती हूँ इसको कैसे बना। अभी ये पेस्ट जो है रेडी हो गया है। और चूल्हे को करते हैं ऑन। मैंने बड़ा सा बर्तन लिया है, बिकॉज 2 केजी का जो खेकड़ा बनने के लिए थोड़ा बड़ा बर्तन चाहिए होता है, क्योंकि मसाला भी अच्छे से मिक्स होगा। अगर छोटा बर्तन रहेगा तो मसाले ठीक से मिक्स नहीं हो पाएंगे, इसलिए मैंने बड़ा सा बर्तन लिया है नॉन स्टिक का। आपको कोई भी बर्तन में आप दे सकते हो। अभी हम इसमें पेस्ट ऐड कर देंगे जो प्यूरी हमने बनाया था मसाले की। इसमें और है तो इसमें पानी थोड़ा ऐड करेंगे, तो मसाले का पानी भी डाल देंगे इसमें। खेकड़ा भी मैंने डाल दिया है जो वॉश किया था मसालों के साथ। अभी इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। मैंने ऑयल अभी इसमें ऐड नहीं किया है, ऐड करूँगी अभी नहीं। पहले खेकड़े का थोड़ा ना बिसान पानी जो होता है ना, थोड़ा रिलीज़ होता है खेकड़े का पानी, तो वो थोड़ा एक 5-10 मिनट्स के बाद वो रिलीज़ होने का, सूख जाने के बाद, उसके बाद मैं पानी ऐड करूँगी। तब तक ऐसे ही इसको मैं बनाऊँगी। और फ्लेम जो है हाई में ही है। थोड़ा दर्द तो तुम्हें भी होना चाहिए ना। देखिए मैं खाना बनाते बनाते सीरियल देखते हुए रिश्ता क्या कहलाता है। बात की नहीं है गेस हर एक इंडियन होम मेकर का यही होता होगा कि खाना बनाते समय या तो कुछ सॉन्ग सुनते रहे या फिर कुछ सीरियल देखते हुए खाना बनाते, तो जल्दी से हो जाता है झटपट करके। मेरी भी यही हैबिट है, तो मैं भी ऐसे ही सीरियल्स देखते हुए ही मैं खाना बना देती हूँ। इसका जो बिसान जो पानी होता है खेकड़ों का पानी, वो रिलीज़ हो रहा है और वो सूख रहा है।
अभी इस पॉइंट पर मैं पानी ऐड करूँ, तो चलिए अभी पानी ऐड कर रही हूँ मैं। पानी ऑलमोस्ट मैंने 1 लीटर पानी यूज़ किया है, 1 लीटर से भी कम है सॉरी। तो ये मैंने 700 ml का यूज़ किया है पानी। देखिए पानी एक्चुअली कितना यूज़ करना चाहिए पता है, ये जैसे ये जो डूब जाना चाहिए, खेकड़े सब डूब गए, देखो अभी ये डूब गए, अंदर वे स्विम कर रहे हैं। तो इतना पानी होना चाहिए कि अंदर से ये स्विम कर जाए। और स्पेस भी देखिए माशाल्लाह से कितना स्पेशियस है कि वो अंदर अच्छा सा पके और मसाला भी अंदर से अच्छा घुस जाएगा इसमें, इसीलिए। और फ्लेम हाई में ही है। अभी जो ये पानी का है एक बॉईल आने के बाद मैं ऑयल ऐड करूँगी। सो फ्रेंड्स अभी देखिए ये बॉईल होना शुरू हो गया है। अभी इसमें मैं ऑयल ऐड करूँगी। अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल को। ऑयल मैंने 2 से 3 टेबलस्पून के भी अराउंड मैंने यूज़ किया है। टेबलस्पून नॉट टीस्पून, टेबलस्पून मतलब बड़ा चम्मच जो होता है। गाइस अभी मैं इसे चेक करती हूँ, मैंने इसे बिल्कुल भी टच नहीं किया था, तो हाई फ्लेम में ही छोड़ दिया था। अभी ये थिक बनना शुरू हो गया, देखिए इसका जो ग्रेवी है वो थिक बनना शुरू हो गया। तो मैंने अभी फ्लेम लो कर दिया है, स्लो में अब थोड़ा देर बनाएंगे। मैंने ग्रेवी ज़्यादा रखा है बिकॉज हम लोग चावल के साथ भी खाएंगे ना तो भी अच्छा लगता है इसे। इसकी ग्रेवी अगर चावल के साथ डालेंगे, अभी हम लोग को सर्दी है तो ग्रेवी चावल के साथ मिक्स करके खाएंगे तो अच्छा लगेगा, इसीलिए मैंने ग्रेवी ज़्यादा बनाई है। अगर आपको कम चाहिए तो ग्रेवी आप लोग कम भी बना सकते हैं। प्याज और टमाटर थोड़ा क्वांटिटी में कम कर दीजिए, मैंने ज़्यादा किया है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है इसकी ग्रेवी। तो बस अभी ये बन चुका है, तो थोड़ी देर के लिए मैं स्लो कर दूंगी। और जब मैं हाई फ्लेम में बना रही थी तो इसको ऑलमोस्ट 15 to 20 मिनट्स लगे थे इसको बनने में। अभी मैंने स्लो कर दिया है फ्लेम, देखिए इसका फ्लेम अभी स्लो में है। तो गाइज अभी चेक करते हैं, स्लो फ्लेम में बनाकर 5 to 10 मिनट्स मैंने स्लो फ्लेम में बना दिया है। तो मैं अभी ऑफ कर देती हूँ। सो फ्रेंड्स अभी देखिए ये मैंने रेडी कर दिया है खेकड़ा, बहुत ही यम सा लग रहा है, गर्मा गर्म, वाओ मज़ा आ जाएगा अभी तो खाने में। आप लोग बताना कि कैसी लगी मेरी रेसिपी और ये वीडियो। अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर करना मेरे चैनल को, सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। और अभी मैं ये इसे खाने वाली हूँ खेकड़े को, और आपको ज़रूर दिखाती हूँ कि ये कैसा दिखता है, मतलब इसे कैसे खोल कर खाते हैं करके। बिफ़ोर ये मुझे भी नहीं पसंद था, बट यहाँ कुवैत में आने के बाद यहाँ के क्लाइमेट के हिसाब से हमें खाना पड़ता है। यहाँ पर जब विंटर होता है तो बहुत ही ज़्यादा कोल्ड रहता है, बहुत ही ठंड रहती है, एकदम से तबीयत भी ख़राब हो जाती है। अगर ये गर्म चीज़ ऐसे खाएँगे तो अच्छा होता है हेल्थ के लिए दैट टाइम। तो इसीलिए मैं यहाँ आकर ही सीखी हुई है खाना। बिफ़ोर हमारे घर में बनाते तो मैं बिल्कुल भी नहीं खाती थी, क्योंकि उतनी तबीयत वहाँ पर ख़राब नहीं होती थी। यहाँ का विंटर, यहाँ का क्लाइमेट थोड़ा डिफरेंट होता है इंडिया से, तो इसे खाना पड़ा और बहुत ही यम्मी सा रहता है। अभी मुझे पता चला कि इतने साल मैंने क्यों मिस कर दिए करके खाकर बिना खाए। चलिए बाउल ला कर रख रही हूँ ना, बिकॉज इसका जो शेल होता है ये निकालने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्चुअली ना इसे अच्छे से खाना मुझे आज भी नहीं आता है इसे, क्योंकि मेरे हस्बैंड और मेरे घर के सारे लोग ना अच्छे से इसको सब ये डांग जो रहते हैं इसे सब ना तोड़ कर खाते हैं। मुझे तो अब तक नहीं आता। और
ये जो ये थे ना, इसको भी ना चबा चबा कर अच्छे से चापते हैं, चाप कर फिर वो थूक देते हैं इसको, और सिर्फ इसका अंदर का गोश्त ही खाते हैं। तो मुझे तो उतना सब कुछ नहीं आता खाने के लिए, तो चलिए मैं भी आपको दिखाती हूँ कि कैसे करते हैं करके। तो अभी देखिए कितना गोश्त निकला है इसका, तो थोड़ा सा ग्रेवी में डिप करेंगे। बहुत ही टेस्टी है, सब बराबर है इंग्रेडिएंट्स, कुछ ज़्यादा कुछ कम कुछ भी नहीं है, और तीखा भी नहीं है ज़्यादा, मुझे ऐसा लगता है। अगर आपको और तीखा चाहिए तो और भी आप लोग पेपर ऐड कर सकते हैं, और हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं किया ऐड। यम्मी, टू गुड। तो गाइज आप लोग भी घर में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।